My name is Rao Ranveer Kumar. Basically, I am from Delhi. Born in Delhi and brought up in Faridabad. So my education, I did my bachelor's from NIFT and then I did my double grad from JJ School of Art. After then, I started my journey as an artist. So being an artist, I basically from the childhood days, I am involving in this particular art. And the basic, I generally follow two types of techniques. One is surrealistic and the other one is the cubism. But I am not influenced with any of the artists that if I say that this painting is an influence from this particular artist, so this is all my creation. Whatever I did, it's inside from me basically. So generally the themes are from the childhood days only. So I work on my childhood elements like the dragonflies, most of the fishes, then bubbles. So these are the basic main elements which is attached to my childhood days, and then I'm working on the same platform, merging with the thoughts which is like if I say जो आज के time में हो रहा है, जो feel मैं आज के time में करता हूँ, so उससे मैं merge करता हूँ चीज़ों को and merge करके फिर मैं चीज़ों पर काम करता हूँ. After then I am also, besides like from the art background, I am also a teacher and working as a professor in universities and a trainer for USA, Europe, Hong Kong and Singapore for the students also. And this is my show at RKG Art Gallery. When I was studying in the college, there was a fish market in just front of my college. So वहाँ मैं daily train से उतरता था and then after then जो वहाँ की जो बॉम्बे में जो अपना बोलते हैं मौसी, सो ये बेसिकली वो फिश लेके जाती थी डेली और फिश लेके आती थी. सो आई क्लिक द फोटोग्राफ एंड देन वर्किंग ऑन दिस पेंटिंग इज बेसिकली मौसी. द थीम इज ऑल द आई हैव ऑलरेडी गिवन द नेम मौसी. सो दिस पेंटिंग इज अबाउट द स्पिरिचुअल बाजार. सो जनरली वी गो टू टेम्पल विद अ थॉट के चलो एक स्पिरिचुअलिटी होती है अंदर के कुछ जाना है और कुछ मांग के आना है बेसिकली. बट एज वी एंटर टू द टेम्पल, सो हमारा जो ध्यान है ना वो कहीं और भटक जाता है. सो दीज आर द डाइवर्जेंस बेसिकली. सो दिस इज वी एक्चुअली वी एक्टिंग एज अ माउस. सो उनका जो कॉन्सेंट्रेशन होता है ना वो हमेशा चीज़ों के ऊपर होता है. सो दिस इज द रियल वर्ल्ड, द इन्फ्लुएंशियल वर्ल्ड. व्हेन वी एंटर इनटू द टेम्पल वी गो फॉर दिस थिंग एंड वी टर्न टू दिस थिंग. So this is like this is facing to us and this mouse is facing to this thing and this one is like ke mera koi khana jaye basically. So these are the diversion. So that is called the spiritual bazaar. This one is just the basic memory of my childhood only. So when I was brought up in a field, we had a very big farmhouse. एंड देन वहाँ पर मेरे फादर ने कुछ इस तरह का इंस्टॉलेशन था जिसमें मैं झूले झूलते थे. तो ये वहीं की पिक है बेसिकली. देन दिस एक्चुअली शोज़ द क्लियर लव फॉर द फिश. एंड इफ यू टॉक अबाउट दिस पेंटिंग, सो व्हेन आई वाज किड, सो मेरे वहाँ पर बहुत सारे जो मिल्क मैन होते हैं, सो दे रोम अराउंड इन द विलेज टाइम. सो that time I thought my question was that time that in this particular box if there is a fish then what will happen. So this is the painting, the confined dynamics. I do not know that time, I was a kid that time, so I do not know that time ke isme kya hoga kya nahi hoga, but yes, this was the clear. This painting is inspired by one of my friend from the Iran. So the hands of that particular girl and वो जो शीशा होता है ना जिसमें हम लोग देखते हैं बेसिकली, तो उसमें मुझे बेसिकली एक फिश नज़र आई. सो वहाँ से मैंने ये इंस्पिरेशन लेके काम किया. दैट्स ऑल. माय नेम इज़ रणबीर राठी एंड आई एम ओनर ऑफ नीरो आर्ट हब. इट्स अ फाइन आर्ट गैलरी एंड इट्स बीन 5 to 6 ईयर्स आई एम एसोसिएटेड विद डिफरेंट आर्टिस्ट. So I have created so many shows also in abroad, and
this show, I'm doing this show, the name of this show is Variance. So, मैं ये बताना चाहती हूँ इस शो के बारे में कि एक तो मैं आई एम सो हैप्पी कि हम 18 महीने बाद फिज़िकल शो कर रहे हैं, और इस दौरान मैंने 2-3 वर्चुअल शोज़ भी किए इन द नेम ऑफ ट्रांजिशन, क्योंकि उस टाइम पे बहुत ही एक डिप्रेशन वाला माहौल था, तो मुझे ये लग रहा था कि एटलीस्ट कम से कम कुछ तो हमारे इस इतनी डिप्रेशन वाली लाइफ में कुछ आर्ट को लेके कुछ होना चाहिए. देन आई डिड दैट शो. आफ्टर दैट देन थोड़ा सा जब ये सब ठीक हुआ, सो वी डिसाइडेड कि एटलीस्ट कम से कम हम लोगों को फिज़िकल एक शो भी करना चाहिए. तो वेरियंस इसलिए इसका नाम रखा गया, और 18 महीने बाद हम आज फिज़िकल एक शो कर रहे हैं, तो आई एम वेरी ग्लैड अबाउट दिस. और वेरियंस का नाम है कॉन्स्टेंट चेंज. जैसे एक हमारा एक लाइफ साइकिल है, लाइफ साइकिल में एक कुछ भी ऐसा नहीं रहता, वी नीड अ ग्रोथ. हम अगर हमारा एक अच्छा दिन खराब है तो अच्छा भी रहता है. सो इट्स ऑल अबाउट, और आर्ट में भी ऐसा है. हम लोग जो देखते हैं कि हर आर्टिस्ट में भी एक ग्रोथ आता है, एक चेंज आता है. सो ये वाला जो हमने शो किया वो उसका कॉन्सेप्ट हमारा यही है. एंड इसमें मैंने जो भी अपने आर्टिस्ट लिए हैं, दे आर यंग टैलेंटेड इमर्जिंग आर्टिस्ट हैं, लाइक रणवीर है, देन हमारे पास रश्मि जी है, रश्मि मल्होत्रा है, और थोड़ा सा यंग आर्टिस्ट के लिए हमारा ये रहता है कि हम एक या दो सीनियर आर्टिस्ट भी होते हैं तो उनको मोटिवेशन मिलता है. सो व्हाट आई डिड, मैंने अपने एक सीनियर आर्टिस्ट को भी हमने लिया, जो बहुत ही फेमस आर्टिस्ट हैं, दैट इज़ विजेंद्र शर्मा जी. तो उनका काम भी आप देख सकते हैं. प्लस हमारे पास अलग अलग टाइप का, जैसे लाइक रश्मि जी का काम बहुत एब्स्ट्रैक्ट कलरफुल काम है, और वो ज्योमेट्रिकल उस पर काम करती हैं. रणवीर जैसे हैं वो अपना ज़्यादा सोर, उनका जो एक मेन वो है वो सोर रियलिज्म पे काम करते हैं. एंड विजेंद्र जी का तो खैर हम सबको पता ही है. एंड जो दूसरी है आर्टिस्ट, उसका काम जैसे चाकोल पे वो कर रही हैं, शी इज़ वेरी यंग टैलेंटेड आर्टिस्ट. और एक हमने स्कल्पटरिस्ट भी ली हैं, उनका नाम अनीशा है. सो इन लोगों को लेके हमने ये शो किया, एंड आई थिंक आगे भी हम ऐसे ही शो करते रहेंगे, बिकॉज अब काफ़ी चीज़ें काफ़ी हद तक ठीक हो गई हैं. एंड आई वुड लाइक टू से कि अभी हमारे शो 9 तक चलेगा, एंड प्लीज़ आप आइए, इसको देखिए, और आर्ट को आप इंजॉय करिए. मैं यही कहूँगी. थैंक यू सो मच.